फैसल भाई के साथ हूँ भोपाल में। फैसल भाई माशाल्लाह माल आ गया है अपने पास जी अल्हम्दुलिल्लाह। आ क्या गया है, मतलब सेट करे हुए बकरे अपने महीना 15 दिन से अपने घर पे जी हैं जी जानवर। शादाब भाई, ये रखे थे वीडियो के लिए रखे थे, बकरे बेचे नहीं थे। हम्म। बकरे तो बिक जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह आपकी लेकिन दुआ वीडियो से। बनवाना थी इसलिए रोक बस दिए हैं बस ये बकरे। वीडियो बनवाना जरूरी थी, बहुत टाइम से वीडियो नहीं बनवाई थी जैसे कि ये शादाब भाई। बच्चा माशाल्लाह जी। मालवा के अंदर है, इसे खड़ा करो ठीक से आप। शादाब भाई ये भूरा बच्चा है, बहुत ही इंशाल्लाह खूबसूरत बहुत है। अच्छा मोटा बच्चा है। और इनकी फुल डिटेल जो है यूट्यूब वीडियो की में है मेन कि वीडियो में इंशाल्लाह 22 बताइए किलो का बच्चा है शादाब भाई। माशाल्लाह। इसके बाद एक बच्चा ये है। शादाब भाई ये बच्चा है 6-7 महीने का बच्चा है, 27-28 किलो तुला हुआ है। खासियत ये है मालवा का बच्चा है ये। शादाब भाई प्रॉपर मालवा की जगह से खरीदा हुआ है, सिंधी नहीं है। मैंने वीडियो में सिंधी भी दिखाया है तो उसको सिंधी ही बोला है। सही है, ये मालवा है माशाल्लाह। ये है सिंधी बकरा। ये सिंधी तो है आपने शादाब भाई। बोला भी है कि ये सिंधी है। ये 32 किलो तुला हुआ बकरा है हम्म। और ये 7-1 महीने का बच्चा है। माशाल्लाह। ये सिंधी है शादाब भाई। ठीक है। और ये मालवा है प्योर। शादाब भाई एक ये मालवा है 23 किलो का, अल्हम्दुलिल्लाह अंगार गुलाबी, खूबसूरती का कोई तोड़ ही नहीं है शादाब भाई। बहुत शानदार। और एक ये बड़ा बच्चा शादाब है। भाई ये 26-27 किलो का बच्चा है, 7-1 महीने का बच्चा है माशाल्लाह। ठीक है। जी। और एंड में ये बकरा है माशाल्लाह मालवा का भाई। शादाब भाई ये काला बच्चा है 35 किलो का, 7 महीने का, जी। बहुत लाजवाब चीज है थोड़ी माशाल्लाह। नहीं है देखिए आप। माशाल्लाह, बड़े बकरों की तरह, 4 दांत के बकरे की तरह चेहरा हाँ लेके चेहरा आया है। बहुत लाजवाब है, बहुत भवंडर है माशाल्लाह। माशाल्लाह भाई। वजन कितना है इसका? शादाब भाई 35 किलो वजन है। 35 किलो, बिल्कुल सही वजन है ये। जी जी। नहीं तो बोलने को से 40-42 कुछ किलो भी भी बोल बोल दो, वो सकते थे। ऐसा दिख रहा है बॉडी से तो। बिल्कुल ठीक है भाई माशाल्लाह।